सबसे पहले इन्वर्टर को पावर सप्लाई से डिस्कनेक्ट करेंगे तो हमारे पास एक ये जो इन्वर्टर को पावर देता है, जिससे इन्वर्टर आउटपुट देकर बैटरी को चार्ज करता है, इसको सप्लाई दी जाती है। तो ये एक कहीं प्लग लगा होगा आपके इन्वर्टर के आसपास, जिसमें ये सॉकेट में ये प्लग लगे होंगे। इसको डिस्कनेक्ट कीजिए। उसके बाद एक रेड वाली वायर और एक ब्लैक वाली वायर हमारी बैटरी के साथ कनेक्ट होती हैं, जिसमें प्लस वाली रेड वाली और नेगेटिव माइनस वाली बैटरी के साथ कनेक्ट होती है। हम उसको डिस्कनेक्ट कर लेंगे। डिस्कनेक्ट करने के लिए मोस्टली इन्वर्टर में ये इस तरह के जम्फर लगे होते हैं। यहाँ एक नट लगा होता है, नट को लूज कीजिए, ये निकल जाएगा। और इनको लूज करते समय टाइम बैटरी हमें किसी भी तरह का कोई झटका नहीं मारती। सबसे पहले केवल प्रिकॉशन ये है कि मुझे इस प्लग को डिस्कनेक्ट कर लेना है और इन्वर्टर को स्विच ऑफ कर लेना है। इससे ये सारा न्यूट्रल हो जाएगा। अब मेरे पास जो ये इन्वर्टर है, ये मैंने 2 साल पहले लिया। इससे पहले बड़े स्मूथ तरीके से बैटरी चार्ज होती थी और कोई प्रॉब्लम नहीं आती थी। इसमें किसी भी तरह की कोई भी साउंड क्रिएट नहीं होती थी। जैसे ही मैंने इस इन्वर्टर का यूज़ करता रहा, आज इसके अंदर एक साउंड क्रिएट होती है। अब मैं इन्वर्टर को ओपन करूँगा। ओपन करने के लिए इसमें साइड में यहाँ एक नट है, एक नट ये है, एक नट ये है, एक नट ये है और 2 नट इसके साइड में लगे हुए हैं, 2 नट इधर है। मैं इन सब नट को लूज कर लूँगा। लूज करने के बाद ये इस तरह से ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद इसमें ये एक ट्रांसफार्मर लगा हुआ है, जिसमें डस्ट का कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन डस्ट सबसे ज़्यादा यहाँ होती है। इस डस्ट को रिमूव करने के लिए मैं पहले ये 2 नट लूज कर लेता हूँ और एक ये नट यूज कर लेता हूँ। लेकिन तुम्हें ये याद रखना है कि ये जो रेड वाला था मेरा यहाँ लगा हुआ था और ब्लैक वाला ये किसी दूसरे इन्वर्टर में कहीं और भी लगे हो सकते हैं। तो हमें अपने इन्वर्टर के अकॉर्डिंग इनको याद रखना है कि मैंने ये कहाँ से डिसअसेंबल किए थे, मैंने इनको कहाँ से लूज किया था और मुझे वापस कैसे लगाने हैं। सबसे ज़्यादा डस्ट जो इसके अंदर आती है, और डस्ट भी आती है लेकिन ये कंपलसरी भी है इन्वर्टर के लिए, ये 2 हीट सिंक हैं। इनके नीचे आईसीज लगी हैं जो मैं तुझे दिखाऊंगा, और यहाँ एक फैन लगा हुआ है। ये फैन क्या करता है, इस हीट जो ये लोहे के पार्ट हैं, हीट सिंकर हैं, ये हीट जनरेट करते हैं, आईसीज लगी हुई हैं। इस हीट को ये फैन बाहर निकालता है, लेकिन इसी के साथ ये फैन डस्ट भी खींच लेता है जो इस आईसी वाले पार्ट में जमती रहती है। और एक कंडीशन ऐसी आती है जिस टाइम यहाँ जितनी भी आईसीज लगी हैं, इन सब आईसीज के डॉट के पास डस्ट जम जाएगी, और जैसे ही विंटर या रेनी सीजन आएगा उस टाइम एयर के अंदर बहुत ज़्यादा मॉइस्चर होता है, मतलब नमी होती है, और वो नमी ये फैन खींच लेगा और ये इस आईसीज, इस पूरे पीसीबी के ऊपर जहाँ आईसीज लगी हुई हैं, इस बोर्ड के ऊपर नमी भी आ जाएगी, और जिससे जो स्मॉल स्पेस हैं आईसीज के पास, जिस तरह से ये बहुत से डॉट हैं यहाँ, ये डॉट, ये वाले डॉट के ऊपर डस्ट इस डॉट से और इस डॉट के बीच में जो स्पेस है उसको ब्लॉक कर देगी। वहाँ डस्ट आ जाएगी और वो डस्ट शॉर्ट सर्किट क्रिएट करना शुरू कर देती है, जिससे जितनी भी आईसीज हैं वो शॉर्ट सर्किट हो जाती हैं और धीरे धीरे इसमें इन्वर्टर में नॉइस क्रिएट होना शुरू हो जाता है। अब मुझे
जितनी भी डस्ट दिखाई दे रही है, पहले अपने आँखों से जो दिखाई दे रही है, कुछ हमारी आँखों से दिखाई नहीं देती, तो मुझे जो डस्ट आँखों से दिखाई दे रही है, सबसे पहले मैं उसको हटाऊंगा। मार्केट में इस तरह डस्ट हटाने के लिए ब्लोवर होते हैं या मतलब पंप होते हैं। तुम यहाँ पंप, अगर तुम्हारे पास साइकिल का पंप है तो बच्चे साइकिल का पंप भी यूज कर सकते हैं। एक बच्चा साइकिल के पंप से हवा करेगा और दूसरा इसके ऊपर मारेगा। या ब्लोअर होते हैं, एयर ब्लोअर, वो इससे इसकी हीट को रिमूव कर सकते हैं, इसकी डस्ट को रिमूव कर सकते हैं। लेकिन अगर हमारे पास ऐसा कुछ नहीं है तो सबसे पहले मैं एक कपड़ा लूँगा और इसमें जहाँ भी डस्ट है उसको रिमूव करता जाऊँगा। मतलब डस्टिंग करनी है हमें अपने हाथ से, जितना भी हो सकता है मैक्सिमम डस्टिंग करनी है। होने के बाद ये डस्ट हट जाएगी। डस्ट हटने के बाद ऐसा नहीं है कि इसमें डस्ट नहीं है, इसमें बहुत सी डस्ट और भी बची हुई है। जो मोटी मोटी डस्ट थी जो मुझे दिखाई दे रही थी, मैंने उसको रिमूव किया। फिर मैं थिनर लूँगा या केरोसिन लूँगा, पानी नहीं लूँगा। पानी लोगे तो वो भी बताऊँगा, अगर तुम पानी से यूज़ कर रहे हो तो भी कर सकते हो, लेकिन हम पानी नहीं लेंगे। या तो थिनर लेंगे या केरोसिन लेंगे या पेट्रोल लेंगे ताकि वो जल्दी से हो जाए। तो मैंने यहाँ थिनर लिया। थिनर लेने के बाद मैं एक ब्रश लूँगा, कैसा भी ब्रश लो तुम। मैंने जिस तरह ये ब्रश लिया, इसको थिनर में डबोया और इसके आईसी वाले जितने भी पार्ट हैं, उस आईसीज वाले पार्ट में, जिस तरह से मैं शो कर रहा हूँ, यहाँ ये आईसी लगी हुई है, ये आईसी है। इन आईसीज में यहाँ बहुत, ये 3 पॉइंट हैं, ये देखिए 1 2 3, ये बहुत पास पास रहते हैं। ये भी 3 पॉइंट हैं, ये भी 3 पॉइंट हैं। ये हीट सिंक की आईसी। इस आईसीज को अच्छी तरह से इस डस्ट को रिमूव करता जाऊंगा। जिस तरह एक आईसी ये है, इस आईसी में यहाँ 4 पिन हैं, इन 4 पिनों का अलग अलग फंक्शन होता है। और अगर ये एक भी शॉर्ट कर दी तो प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है। तो मैं इस आईसी के इन पार्ट से डस्ट को रिमूव करूँगा और वो तारपीन का तेल लें, इस तरह से ब्रश लें और इसको ऐसे मारते रहें। जिस तरह ये है, ये एक और आईसी है। इस आईसी को, ये देखो, इसमें कम से कम 8 पिन की आईसी है। ये इसमें बहुत पास पास हैं, यहाँ बहुत से सर्किट हैं। तो इसको मैं अच्छी तरह से डस्ट को रिमूव करूँगा। थिनर लें, थिनर लेकर इसको अच्छी तरह से डस्ट को रिमूव कर दें। तुम्हें ये लगना चाहिए कि मेरे यहाँ किसी भी पार्ट में कोई भी डस्ट नहीं है। अब भी तुम्हें लगता है कि मान इस मेरे सर्किट में कहीं ना कहीं कोई ना कोई डस्ट है, तो यहाँ एक नीचे इस पीसीबी का बोर्ड का एक नट इस कॉर्नर में, एक नट इस कॉर्नर में, इसको पूरे को नट लूज करो, ये बाहर आ जाएगा, मतलब थोड़ा निकल जाएगा। एक ध्यान रखना कि ये वायर कभी हमारे टूट न जाए, फिर तुम्हारे लिए प्रॉब्लम हो सकती है। कोई अगर वायर टूट गया, मान लो तुमने इसको नट लूज किए, खींच लिया और इसकी वजह से यहाँ कोई वायर लूज हो गया या कुछ प्रॉब्लम आ गई, तो फिर तुम्हारे लिए प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। अदरवाइज तुम इसकी इस नट को लूज ही मत करो, तुम ऐसे ही कर लो। और नट अगर लूज करो तो ये ध्यान रखना कि ये जो वायरिंग है ये कहीं टूट न जाए। बस इसमें यही एक वायरिंग है जो इसको ऑन ऑफ करती है और डिस्प्ले दिखाती है कि कितनी बैटरी है और क्या है। इस तरह से हम एक इन्वर्टर की लाइफ को बहुत ज़्यादा इम्प्रूव कर सकते हैं अगर मैंने ऐसा किया तो। अब जैसे ही इन्वर्टर के अंदर डस्ट आ जाती है, मॉइस्चर क्रिएट हो जाते हैं, मॉइस्चर से इसमें नमी आ जाती है, आईसीज के साथ कनेक्शन करके ये शॉर्ट सर्किट क्रिएट हो जाता है। करंट एंड वोल्टेज प्रॉपरली फंक्शन नहीं करते, इससे साउंड क्रिएट होता है, ये आवाज़ करने लग जाएगा। इसे हमिंग लॉस कहते हैं, और लॉस होते हैं, पावर लॉस होती है और बैटरी प्रॉपरली चार्ज नहीं होती।
अगर ऐसी प्रॉब्लम आती है और यही प्रॉब्लम ज़्यादा दिन तक रहती है तो इन्वर्टर आवाज़ करता ही रहता है और कभी आईसी जल जाएंगी। इससे हमें और ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ेगा। इससे अच्छा है थोड़ा सा टाइम निकाल कर इन्वर्टर की डस्ट को रिमूव किया जाए। इससे हमें दूसरे लॉस, आर्थिक लॉस नहीं होगा और प्रॉब्लम लॉस भी नहीं आएंगी। हम अपना कुछ टाइम निकाल कर इस तरह से कर सकते हैं। थैंक यू।